यह कविता एक हल्की मंद हवा की यात्रा को दर्शाती है जो प्रकृति के अलग अलग हिस्सों से होकर गुजरती है। वाटते सानुली मंद झुळूक मी भावे घेईल ओढ मन तिकडे स्वैर झुकावे। हवा अपनी गति, कोमलता और ताजगी के साथ एक एक जगह को स्पर्श करती है और जीवन में नई ऊर्जा भर देती है। कधी बाजारी, कधी नदीच्या काठी राईत, कधी वा पडक्या वाड्यापाठी। कभी बाजार में, कभी नदी किनारे, कभी जंगल में, तो कभी पुराने महल के पास। हवा हर जगह बिना रुके बहती है, जहां तहां घूमती रहती है। हळू थबकत जावे, कधी कानोसा घेत, कधी रमत गमतवा, कधी भरारी थेट। कभी धीमे चलना, कभी ठहर कर सुनना, तो कभी मस्ती में बहना और कभी तेज उड़ जाना। हवा की अलग अलग चालें हैं, वह हर हाल में खुश और बेपरवाह है। लावून अंगुली कलिकेला हळूवार, ती फुलून बघे तो भावे पार पसार। फूलों की कलियों को हल्के से छूते हुए उन्हें खिलाना और फिर दूर निकल जाना। हवा बहुत कोमल है और उसे किसी एक जगह रुकना नहीं आता। परी जाता जाता सुगंध संगे न्यावा, तो दिशा दिशांतूनी फिरता उधवनी द्यावा। अपनी सुगंध हर दिशा में फैलाना, जहां जहां जाती है वहां खुशबू बिखेर देना। हवा के साथ हर जगह उसकी खुशबू भी जाती है, जिससे सब कुछ महक उठता है। गाण्याची चुकली मुकली गोडलकेर झुळझुळ झाची पसरावी चौफेर। कभी गीत की धीमी धुन सी बजना, तो कभी झरने का मीठा संगीत बन जाना। हवा जहां जाती है वहां उसकी आवाज भी होती है, जिससे माहौल सुंदर बन जाता है। शेतात पाचूच्या नेया नदीवर शांत खुलवित मखमली तरंग जावे गात। खेतों में बहते हुए नीली नदी पर मखमली लहरें बनाते हुए, जैसे वह खुद भी गा रही हो। हवा नदी और खेतों में बहते हुए अपने साथ लहरें और मधुर संगीत लेकर चलती है। वेळूच्या कुंजी वाजवुनी अलगूज कणसांच्या कानी सांगावे हितगुज। बांस के झुरमुट में फुसफुसाहट करना, मक्का के पौधों के कानों में अपनी बातें बताना। हवा अपनी कहानी को प्रकृति के अलग अलग हिस्सों तक पहुंचाती है। शिंपावी डोही फुले बकुळीची सारी, गाळुनी जांभळे पिकली भुळभुळ तीरी। तालाब में बकुल के फूल बिखेरना और किनारों पर पके जामुन को गिराना। हवा से फूल और फल तालाब और किनारे पर गिरते हैं, जिससे वहां का नजारा और खूबसूरत हो जाता है। दिनभरी राबुनी दमला दिसता कोणी, ट्वटवी मुखावर आणावी बिलगोनी। दिन भर की मेहनत के बाद किसी थके हुए इंसान को ताजगी देना। हवा की ठंडक और ताजगी मेहनत करने वालों के चेहरे पर मुस्कान ले आती है। स्वच्छंद अशाया करुणी नाना मौजा घ्याव्या विसावा, यावे मी तिन्ही सांजा। आजाद होकर मस्ती में बहना और फिर शाम को आराम करना। हवा की आजादी और उसके अंत में आराम का आनंद दर्शाता है। कुल मिलाकर यह कविता हल्की हवा की यात्रा और उसकी ताजगी को बताती है, जो सभी जगहों पर जीवन में नई ऊर्जा और सुंदरता फैलाती है।